टाइम पर बुलाता है। क्या करते हो, मैंने चोट मार दे तो आज फिर मेरे को तुमने अपना दांत मार दिया है। देखो तुम्हारा दांत लग गया ना, बहुत शैतानी करते हो तुम मेरे साथ। ले लो चोटी बना, इधर आओ। सिट बोलो, सिट शिबू, सिट सिट बोल। आओ अब तुम्हारी मैं चोटी बनाती हूँ, ठीक है? क्योंकि स्कूल मैडम ने बोला है बच्चों को 2 चोटी करके आनी है। दो छोटी छोटी चोटी नोटी है ना, दिखाओ लाओ, दिखाओ दिखाओ देखो, बहुत नोटी है ये। नो नो शिबू, नो लाओ, मुझे दे दो, मुझे दे दो। अच्छा लो, ओ हटो पीछे हटो, सीट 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 पीछे हटो, सीट। गुड गुड बच्चा है ना।